एक कप इधर। हाँ जी अभी देता हूँ। शुक्रिया भाई। पानी ले लो, ठंडा पानी ले लो। हाँ एक पानी दो। ठंडा पानी ले लो। हाँ भाई दे दो। पानी ले लो, ठंडा पानी। अरे ये क्या है, कुत्ता चाय बेच रहा है? चुप कर, तुरंत चल जाए यहाँ से। चक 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 निकल बाहर। अरे ये पप्पी से सिर कर दी। ये क्या हो रहा है? इतने सारे कस्टमर उसके पास कैसे?